2, 3, lights, camera, action. Bhairav bought a new thing from FLIPKART. Bhairav unboxing. See, Bhairav is so excited. Huh, Bhairav? His elder sister is doing unboxing. His order. Finally, see, Bhairav is so excited. How he is looking at his order. Huh, Bhairav? Desperately waiting. Bhairav? Yes, Bhairav, yes. Huh, baby, yes. A gift from Bhairav. Bhairav is so excited. हाँ अपनी सिस्टर को अच्छे से अनबॉक्सिंग भी करने नहीं दे रहा. Bhairav, wait. अनबॉक्सिंग करने दो ना Bhairav. ये आपके लिए एक आया है, ऑर्डर आया है ना. From where? FLIPKART. See? Oh wow. What is inside the box? Bhairav, are you looking? Yes. Viewers को अपना thank you बोलो Bhairav और बोलो subscribe to my channel. Thank you. ये क्या है? अरे दीदी जल्दी खोलो. क्या है? मैं सब सुन लूँगा. अरे वाह, मेरे लिए क्या है दीदी? मेरे लिए क्या है दीदी? दीदी जल्दी खोलो. तुम क्यों चढ़ रहे हो Bhairav? तभी तो खोल पाऊंगी. जल्दी खोलो दीदी, जल्दी खोलो. अरे निकला. अरे वाह, क्या है दीदी मेरे लिए? क्या है दीदी? क्या है दीदी मेरे लिए? क्या है? अरे वाह, क्या है? ये वाह दीदी, ये क्या लाए मेरे लिए? ये दीदी, थैंक यू दीदी. ओह माय गॉड, मुझे तो बहुत अच्छा लगा ये. अरे नीली दो न्यू बॉल रखते. अब मैं खूब मन के खाऊंगा, बिल्कुल आनंद लेके खाऊंगा. हाँ, अरे वाह Bhairav, अरे वाह दीदी, वाह, क्या काम किया है मेरे लिए. थैंक यू दीदी, थैंक यू. सुनो, इसमें मुझे खाना भी दो ना. अरे वाह, दो वाह, क्या गजब का खाना खाऊंगा अब तो मैं. अरे वाह, अब तो मुझे नीचे झुक के नहीं, अपन झुकेगा नहीं, अब तो ऊपर खड़े होके खाएगा. अरे वाह दीदी, वाह दीदी, वाह. अरे वाह दीदी, वाह. अरे वाह, क्या गजब का है, क्या गजब का ऑर्डर आया है दीदी. सेट करके दिखाओ दीदी, सेट करके दिखाओ. अभी मैं अपने व्यूअर्स को दिखाऊंगा मैं तुमने मेरे क्या ऑर्डर किया है. अरे वाह, स्टैंड के साथ अब तो पुष्पा राज जैसे चलेगा, झुकेगा नहीं अपन. Scene of Bhairav's order. See how his elder brother is arranging all the items. The equipments. How the real struggle is here. Bhairav, बेटा वर्क करने दो अपने भैया को. Bhairav, वर्क करने दो. नहीं, मैं तो परेशान कर लूँगा. मेरे का यही तो सबसे बेस्ट पार्ट होता है मेरा, भैया को परेशान करने का. मेरे भैया, अरे दीदी खाली कटोरा, उसमें कुछ दो ना मुझे भर के. अरे तुम भी दीदी एकदम वही हो, झुकेगा नहीं. अब अपन ऊपर होके खाएगा ना. खाली कटोरा मेरे आके दिखा रहे हो दीदी. ऐसे अच्छा तो लाई हो, भर के मेरा अच्छा खाना हो मिलेगा. अरे वाह भैया दीदी, मैं अपने पुराने कटोरे को टाटा बाय बाय करने वाला हूँ. सुनो. अरे वाह दीदी, अरे वाह, दो अब तो एक में खाना, एक में पानी, दो. अरे वाह, ये देखो मेरा फाइनल लुक मेरे बॉल का. मेरे भैया ने सेटअप कर दिया. अरे वाह भैया, वाह. इसका ये लुक को दीदी क्लोजअप इसका. अरे वाह, क्या होटल मचाया है भैया. अब तो मेरे मजे ही मजे हैं, मेरे तो बिल्कुल मौज ही मौज हो रहेगा. अरे वाह Bhairav, you love it. अरे दीदी लव इट बात करे, मुझे तो मौज के लग रहा है. इसका मतलब तुम्हें बहुत अच्छा लगा. अरे कहने की बात है क्या दीदी?
देख नीरू कैसे बगल में मैं सो रहा हूँ उसको, अभी जो खाना खाना चाहता हूँ। ओके भैरव, तो आप अपने व्यूअर्स को खिला के दिखाना। बिल्कुल बिल्कुल।